والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم وهم غافلون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم حضرات علماء الكرام والإيمان والے بھائیو، سورہ یاسین شریف کی ابتدائی آیات کی تلاوت کی گئی. اس سورت کو قرآن کریم کا دل کہا جاتا ہے. جس طریقے سے دل پر کوئی چیز اثر کرتی ہے اور آدمی اس کو قبول کرتا ہے، اللہ پاک نے اپنے اس پاک کلام میں اور اس سورت کے اندر ایسی دلیلیں پیش کی کہ اگر ایک عقل مند آدمی، سمجھدار آدمی، شکر والا آدمی اگر اس کو محسوس کرے اور اس میں غور و فکر کرے تو یہ ایسی آیتیں ہیں اور ایسی دلیلیں ہیں جو سیدھی دل کو اثر کرتی ہیں. اور دل اللہ پاک کی وحدانیت کو، اس کے احکام کو اور اس کی طاقت اور اس کی قدرت کو ماننے کے لیے تیار ہو. سب سے پہلے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یاسین کا لفظ ذکر فرمایا. یہ ان حروف اور ان کلمات میں سے ہے جن کو مقطعات کہا جاتا ہے اور جن کو متشابہات کہا جاتا ہے. اللہ پاک نے ان کلمات میں چیلنج کیا ہے قرآن کریم کے مقابلے میں کسی صورت اور کسی کلام کو پیش کرنے کا، اور یہ فرمایا کہ وہ تو بہت دور رہا. الف سے لے کر یا تک کے جو حروف ہے انہی میں سے دو حرفیاں یا اور سین جمع کر لیا، اور دوسری جگہ قاف آج کی طرح بھی میں آ رہا ہے، اس طرح تک پڑھ سن چکے ہیں قاف. اسی طرح نون والقلم، تو نون کیا ہے؟ یہ اللہ پاک نے فرمایا کہ ان حروف کا معنی تم نہیں جان سکتے، تو قرآن جیسی عظیم الشان کتاب کا مقابلہ کرنا تو بہت دور رہا. اس لیے جب جب بھی اس قسم کے کلمات آتے ہیں فوراً اللہ پاک اس کے ساتھ قرآن کریم کا ذکر ضرور فرماتے ہیں. یہاں بھی فرمایا قسم ہے قرآن حکیم کی، انک لمن المرسلین، آپ اللہ پاک کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول ہو، علی صراط مستقیم. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں سنایا جا رہا ہے، آپ تو جانتے ہی ہیں، لیکن اس کے ذریعے مکہ کے مشرکین کو اور ہوئے زمین کے انسانوں کو بتلایا جا رہا ہے کہ یہ ہمارے رسول صراط مستقیم پر ہے. ایک اور جگہ پر فرمایا قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، آپ فرما دیجیے یہ میرا راستہ ہے، میں اس کی طرف ساری انسانیت کو بلاتا ہوں. علی بصیرت انا ومن اتبعنی، مکمل بصیرت کے ساتھ، مکمل یقین اور کامل اطمینان کے ساتھ، روزے روشن کی طرح جیسے دن کی روشنی میں آدمی چلتا ہے، راستہ صاف نظر آتا ہے. علی بصیرت انا، اس دین اسلام پر، اس قرآن کے اوپر میں بصیرت کے ساتھ ہوں، ظاہری بینائی بھی ہے، اندرونی فہم اور سمجھ کے ساتھ اس قرآن کریم کے اوپر میں ہوں. علی بصیرت انا ومن اتبع، جو بھی میری پیروی کرے گا وہ بھی اسی طریقے سے بصیرت پر ہوگا. تو اللہ پاک نے فرمایا تنزیل العزیز الرحیم، ذات کی طرف سے بھیجا ہوا جو زبردست ہے اور رحم کرنے والا ہے. زبردست ہے، کوئی بھی اس کی پکڑ سے خالی نہیں، لیکن رحیم ہے، اپنے بندوں کے اوپر بڑی شفقت اور رحم فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ یہ قرآن کیوں نازل ہوا؟ لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ وَهُمْ غَافِلُونَ. عرب ایسے لوگ ہیں جن میں آج تک کوئی نبی آئے نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، لیکن آپ کا سفر بھی مکہ مکرمہ کا کم تھا. حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے، اور پھر اس کے بعد ایک لمبی مدت گزر گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کے آخری رسول بن کر عرب میں آئے. تو اللہ پاک نے فرمایا ایسی قوم کو آپ ڈرائے جن کے آبا و اجداد کو اس سے پہلے ڈرایا نہیں گیا، اور وہ بیچارے غفلت کے اندر پڑے ہوئے. یہ لتنذر قوما، اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ ڈرائیے ایسے لوگوں کو، یعنی مکہ والوں کو. ایک اور آیت میں فرمایا لتنذر ام القرى ومن حولها، مکہ والوں کو اور اطراف والوں کو، چونکہ سب سے پہلے جن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ہے وہ آپ کا شہر ہے، آپ کے قبیلے والے، آپ کے خاندان والے ہیں. وہ انذر عشیرتک الاقربین، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ان کو ڈرایا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف مکہ والوں کے نبی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف امیین کے نبی ہیں، جیسے یہودی سمجھتے تھے.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ये तो अरब की उम्मी अनपढ़ लोगों के नबी है, हमारे लिए नहीं, हम तो साहिब किताब है। अल्लाह पाक ने फरमाया दो चार रोज पहले आप आए सुन चुके हैं, काफ फतल लिन्नासी बशीर व नदीर, अल्लाह पाक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा सारी इंसानियत के लिए। उम्मुल कुरा को सबसे पहले खिताब उनको है, इसलिए मक्का वालों का जिक्र किया। ये मुराद नहीं कि सिर्फ मक्का वाले आलम ही के लिए आप नबी बनकर आए, आप सारी इंसानियत के लिए आए, कयामत तक के लिए आए। आगे अल्लाह पाक ने फरमाया लेकिन जो हक बात को नहीं सुनते हैं, इन्ना जानना भी आना कहीं अगदार, इनके गलों में तोक लगे हुए हैं, एक आदमी को उसका गला और उसका सर बांध दिया गया हो, मुझे देख ही न सके। अल्लाह पाक फरमाते हैं ये बार बार सुनाने के बावजूद नहीं सुनते हैं तो खत्म अल्लाह वाला कुलूबी, अल्लाह पाक की तरफ से फिर मोहर लगा दी जाती है, बार बार तंबीह की जाती है। इस पूरे कलामे पाक में कितनी मरतबा अल्लाह पाक ने अपनी तौहीद को जिक्र किया, अपनी कुदरत को हर हर सूरत में, मक्की सूरतें जितनी भी है जो आज आ रही है, सूरह यासीन में अजीब अंदाज से समझाया, सूरह साफात में इससे और दूसरा अंदाज इख्तियार किया, और सूरह सवाद में अल्लाह तबारक तआला ने और दूसरे चैलेंज किए मक्का वालों को। ये सारी आगे इसके बाद वाली सूरतें हवामीम भी जो शुरू होती है हामिम, इन सब के अंदर अल्लाह तबारक तआला ने अजीब व गरीब मजामीन को जिक्र फरमाया, ये सब समझाने के लिए है। लेकिन जब उसके बावजूद इंसान न माने तो अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नमा तुंदिरु मन इत्तबअ ज़िक्र व खशिया रहमान बिलग़ैब, आप सबको नहीं सुना सकते, यानी सुनाते हैं सबको लेकिन जो समझते हैं उन्हीं के लिए है, और अगर नहीं समझते हैं तो सवाबुन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुंज़िरहुम, चाहे आप उनको डराए न डराए, ये नसीहत प्रूफ हो चुके हैं, नसीहत इन पर कोई असर नहीं करती है जो कुछ सुना है। इसीलिए फरमाया गया कि ये कुरान करीम बहुत सो के लिए हिदायत और बहुत सो के लिए गुमराही है। जो ईमान वाले हैं ये कुरान करीम की आयतों को पढ़ते हैं, सुनते हैं, सुनाई जाती है तो उनके ईमान में इजाफा और बढ़ोतरी होती है, और जो अल्लाह के दुश्मन काफिर है नहीं सुनना चाहते हैं, जब उनके सामने कुरान बार बार सुनाया जाता है तो और हद गर्मी पर और जिद पर आ जाए। इसलिए फरमाया कि अल्लाह तबारक तआला ने ये किताब नाजिल फरमाई युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, ये कुरान करीम हिदायत का भी जरिया है और न सुनने वालों के लिए अल्लाह पाक की तरफ से इसकी नहुसत में अल्लाह की बात को न सुनने की नतीजे में अल्लाह पाक की तरफ से उन पर मोहर लगा दी जाती है। यहाँ भी फरमाया, दूसरी आयतों में भी इस तरीके से फरमाया, ये भी समझाने का एक अंदाज है, अल्लाह पाक की शान रहीम है। ये कहकर भी फरमाते हैं कि अगर फिर भी अगर ये सुनना चाहे समझना चाहे तो हम इनको तौफीक से नवाजें, बार बार कहा गया नहीं सुन रहे हैं तो फिर अल्लाह पाक की तरफ से ही फरमाया गया। आगे फरमाया वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग्शयनाहुम फहुम ला युबसिरून, हमने इनके आगे भी रोक लगा दी, उनके पीछे भी रोक लगा दी, फअग्शयनाहुम ढांप दिया, फहुम ला युबसिरून देख नहीं पाते। ये हिदायत से जब आदमी महरूम होता है तो हर तरह की दलीलों के बावजूद वो बात नहीं समझता, नहीं सुनता। यही आयत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त हिजरत के इरादे से मक्का मुकर्रमा से निकल रहे हैं, हजरत अली रजी अल्लाह तआला को आपने अपने बिस्तरे पर सुलाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की तन्हाई में घर छोड़कर निकल रहे हैं हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के साथ। मक्का के मुशरिकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले के लिए अपने कबीले के हर हर आदमी को, एक एक नौजवान को यहाँ तैयार किया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे सहाबा मुहाजिरीन हिजरत करके निकल चुके थे, अब हजरत अबू बकर सिद्दीक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकी रहे थे, इनको मालूम था कि ये किसी न किसी दिन चले जाएंगे, उनको मशविरा हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक, कहा कि अगर एक आदमी कत्ल करेगा तो बनू हाशिम उससे अपना खून का बदला लेगा, अरब जाहिलियत में दस्तूर था एक कबीले का आदमी उसको कत्ल किया जाए तो ये लड़ाइयां बरसों तक चलती हैं दो कबीलों के दरमियान। इन्होंने मशविरा किया कि हम ऐसा करें कि सारे जितने कबीले मक्का मुकर्रमा में है इन सब का एक एक नौजवान आए और फिर ये सब मिलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करें तो बनू हाशिम कितनों से मुकाबला करेगा, कितनों से बदला लेगा, यानी नहीं ले सकेगा। अल्लाह पाक ने ये इंतजाम फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में से निकल रहे हैं और अल्लाह पाक ने फरमाया वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन, आगे से पीछे से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिट्टी ली
इनके चेहरों पर मारा शाहती वजू, और अल्लाह तबारक तआला की तरफ से सारे चेहरे नींद आ गई या क्या हुआ, ऐसी कैफियत हुई कि अल्लाह के नबी वहां से निकल गए और इनको महसूस तक नहीं हुआ। फिर बाद में पता चला गए तो इस तरह पर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, इनके साथ तो मामला था नहीं, जिनको मारना था वो थे नहीं, सताया गया, परेशान किया गया, लेकिन इसके बाद भी अल्लाह तबारक तआला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से रवाना कर दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में तशरीफ ले गए। ये भी समझदारी की और बड़ी नसीहत की बात है कि मक्का में ऐलान हो रहा है 100 सुरतों का इनाम मिलेगा, जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक का पता बदलाएगा। सब जगह लोग दौड़ रहे हैं और आप करीब ही के गार के अंदर तशरीफ फरमाए। 3 दिन तक आप वहां रहे। इस दरमियान में हजरत अबू बकर सिद्दीक के साहबजादे रोजाना आते थे, रात मक्का में गुजारते थे लोगों के साथ, क्या क्या मशवरे होते थे, दिन में रहते थे उनके पास, मशवरे क्या होते उसको जानते थे, और रात को आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक को बतलाते थे कि दुश्मनों ने आज ये किया वो किया। आपकी बकरियां थी हजरत अबू बकर सिद्दीक की, आपके जो खादिम थे वो इन बकरियों को चराते थे और चराते चराते ले आते थे गार तक। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक उनका दूध पीते थे और फिर सुबह सवेरे जल्दी से ये रवाना हो जाते। मुझे बतलाना है कि एक तरफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके दरमियान से हिजरत फरमाई, अस्बाब इख्तियार फरमाए रात के वक्त, पहले तो जब अल्लाह पाक की तरफ से इत्तला आई हिजरत करने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया तो दोपहर की गर्मी में, आम वतन जैसे इस वक्त आप देख रहे हैं जज़ीरतुल अरब की गर्मी तो इससे ज्यादा है सऊदी अरब की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त गर्मी में कभी हजरत अबू बकर सिद्दीक के यहाँ दोपहर को नहीं जाए, लेकिन उस दिन जब हिजरत का हुक्म हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त कपड़ा सर के ऊपर डाला होगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे वक्त को पसंद किया जबकि लोगों की चहल पहल कम होती। ये तकदीर भी है तदबीर भी है, अल्लाह की तकदीर के मुताबिक फैसले हो रहे हैं और अल्लाह पाक की तरफ से जो तदबीर है एक मोमिन और एक मुसलमान अंबिया-ए-किराम इनसे बढ़कर अल्लाह पाक की ज़ात आली पर किसी को भरोसा, लेकिन जब अपने बचाव की तदबीर करते हैं तो ऐसी हिफाजती तदबीरें फरमाते हैं कि जिसमें दुश्मन को पता न चल सके। ये हमें आदाब और उसूल सिख रहा है। इससे पहले भी आप सुन चुके हैं गजवात होते थे दुश्मनों की जासूसी की जाती थी, कहाँ है, कौन है, क्या है, किस तरह कर रहे हैं, ये सारे मामला खालिद इब्न वलीद लश्कर लेकर आ रहे हैं सुलह हुदैबिया के मौके पर और इससे पहले उमरा के अदा करने के वक्त और रोकने के लिए आ गया, पता चल गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदमियों ने आकर खबर दी कि खालिद इब्न वलीद निकल चुके हैं, फुलाना ये, फुलाना कबीला ये, फुलानों ने ये तैयारी की कि सारे लोग जानवर चराने के लिए लोग जाते थे और वो तहकीकात करते थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक के गुलाम बुखारी शरीफ की पूरी रिवायत है किस किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा इंतजाम फरमाया। मुझे बतलाना है कि 3 दिन यहाँ रहे, लोग बहुत आगे निकल चुके तलाश करने के लिए, 3 दिन हो गए, बहुत हो गए 72 घंटे, अब मक्का वाले थक गए कि कहाँ गए, कितने दूर गए होंगे, हमारे सारे घोड़े सवार इतनी तेज रफ्तार से गए नहीं पकड़ सके, यकीन अब नहीं आ सकते। 3 दिन के बाद आप रवाना हो रहे हो वही उसी गार से, ये अल्लाह पाक का गैबी तौर पर फैसला था और अब गारे तौर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल गए। ये अल्लाह पाक ने तदबीर बदलाई, समझदारी बदलाई कि जिस वक्त आप निकले लोग आपके पीछे दौड़ेंगे पकड़े जाएंगे, आपको छुप जाना है और फिर जब मामला ठंडा पड़ जाए फिर निकल। ये अल्लाह तबारक तआला की तरफ से इंतजाम फरमाए गए। आगे फरमाया अल्लाह तबारक तआला ने बदरी लहुम मतलब अस्हाब अल बारी, अंबियाए किराम अलैहिम सलातो सलाम लोगों तक पहुंचते हैं, अल्लाह के दीन की दावत देते हैं, अपने नाइबीन को पहुंचाते हैं, ये भी अल्लाह पाक के या तो नबी थे या अंबियाए किराम अलैहिम सलाम के नाइबीन में से 2000 थे। इस अरसलना इलैहिम उस्नैन, एक बस्ती में अल्लाह पाक ने इन दो को भेजा, फकत कबू हुमा, इन्होंने अल्लाह के नबियों का या नाइबीन का इनकार किया, फअज़ज़ना बिसालिस, तीसरों को भी भेजा अल्लाह पाक ने, इन्होंने कहा इन्ना इलैकुम मुरसलून, हम अल्लाह पाक की तरफ से तुम्हारी तरफ भेजे हुए, उन्होंने कहा काबू मान तुम इल्ला बशरुन मिस्लुना, तो हमारे जैसे हो तुम कैसे नबी हो सकते हो, हुमा अनज़ला रहमान मिन शय, तुम झूठ बोलते हो और रहमान की तरफ से कोई चीज नाजिल नहीं। इन बुजुर्गों ने कहा इन्ना इलैकुम लबुर सर, ताकीद से कहा हुमा अलैना इल्ला बलागुल मुबीन, नबी का काम अल्लाह के फरिश्ते का काम होता है अल्लाह की बात को पहुंचाना,
इन्होंने नहीं सुना और साथ में ये कहा इन्ना तत्वयरना भी हम तुमसे बदफा भी लेते हैं। अंबिया इकराम अलैहिम सलाम की नबूवत से पहले की जिंदगी भी लोगों के लिए उस्वा और नमूना होते हैं, एक शरीफ इंसान जैसी जिंदगी गुजारता है, लेकिन जब वो अल्लाह के दीन की दावत देते हैं तो लोग दुश्मन होते हैं। ये अजीब मामला है, इसीलिए अल्लाह पाक ने फरमाया इन्नहुम ला युकज्जिबून कि आपको नहीं झुठला रहे वलाकिन्नज़्ज़ालिमीन बि आयातिल्लाहि यजहदून, ये ज़ालिमीन अल्लाह पाक की आयतों का इनकार करते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनके दरमियान जिंदगी गुजारी और अभी सुफीकुम मिन उमरी कसीरीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया कि एक लंबी मुद्दत में रहा। फिरौन ने भी कहा कि हमने तुम्हारी परवरिश की इतनी मुद्दत, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उसके बावजूद वहां भी यही कहा गया हम तुमसे बदफाली लेते हैं। इन नबियों को भी कहा गया हम तुमसे बदफाली लेते हैं, यानी तुमको अच्छा नहीं समझते हैं, तुम्हारी वजह से हमारे इलाके में कोई नबूसत आएगी, कोई परेशानी आएगी। अंबियाए किराम जो अल्लाह की रहमत का जरिया है, दरवाजा है, लेकिन इस तरीके से उनके ऊपर ये इल्जाम कसे जा रहे हैं। इन्होंने भी फरमाया कि नहीं ताहिरुकुम माअकुम, ये बदशगुनी और बदफाली तुम्हारी बने। हदीस शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नेक फाली ली जाए, बदफाली ना ली जाए। नेक फाली जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया के लिए तशरीफ ले गए, सुलह हुदैबिया के मौके पर इत्तला कह रहे थे और लोग आ रहे थे सुलह के लिए, अलग अलग लोग आए, अलग अलग कबीलों को कुरैश ने भेजा मक्का वालों ने, लेकिन सुलह बन नहीं पाई, कुछ न कुछ बातों पर मसला अटक रहा। अब आए सुहैल इब्न आमर मक्का वालों की तरफ से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके आते ही सहाबा को कहा कि सहल अल्लाह हो, नाम उनका सुहैल है, सहल आसानी, तो अल्लाह पाक हमारे लिए आसानी कर दे। ये हुजूर ने हमें बतलाया अच्छी चीज, कोई किसी का अच्छा नाम हो, किसी शहर का अच्छा नाम हो, किसी कोई चीज लेकर आए वो चीज अच्छी हो, तो ऐसे मौके के ऊपर उस चीज से नेक फाली ली जाती है और गोया के अच्छा समझा जाता है, सुकून समझा जाता है। लेकिन बदफाली चीजों से, कपड़े से बदफाली, बिल्ली से बदफाली, और इसी तरीके से हमारे देहातों में ऐसा होता है कि कभी बच्चे की शादी होती है, औरत आती है, इत्तेफाक से शादी के दो चार दिन या दो चार महीनों में घर में कोई परेशानी आई, तो हमारी बड़ी उम्र की औरतें यही समझती है कि ये कोरीला पक्की आई, ये जो आने वाली औरत आई है इसकी नबूसत, नबूसत किसी में नहीं है, हमारे अपने आमाल में नबूसत है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने फरमाया किसी चीज में नबूसत और बदशगुनी नहीं है, हर इंसान के अपने बुरे आमाल, उसका वबाल उसके ऊपर आता है। एक आदमी किसी पर जुल्म करे, ज्यादती करे, तो उसका वबाल उस पर आता है। यहाँ अंबिया इकराम अलैहिम सलाम ने यही फरमाया वायरुकुम माअकुम, अल्लाह के नबी पर नेक शगुनी और नेक चीजें लेकर आए, रहमत लेकर आए हैं, तुमने उनका इनकार किया, तुम हदसे ज्यादा ज्यादती कर देना। एक साहब आए, उन्होंने भी लोगों को समझाया उसी बस्ती के, अभी वे नजार या कौम इत्तबिउनी मुर्सली या कौम इत्तबिउल मुर्सली, इन्होंने आकर कहा है मेरी कौम अल्लाह के नबी है, इनकी बातों को माना जाए। आज की 24वें पारे की सूरह मुमिन भी जो आ रही है उसमें भी अल्लाह तबारक व तआला ने कहा रजुलुन मुमिनुन मिन आलि फिरौन, फिरौन ही सारे अल्लाह का इनकार करने वाले थे, मूसा अलैहि सलाम का इनकार करने वाले, लेकिन एक शख्स को अल्लाह पाक ने ईमान की तौफीक दी, वो अपने ईमान को छुपाते थे, फिर इन्होंने अपनी कौम को दावत दी। ये हबीब नज्जार भी दावत देते हैं, तभी मल्ला सरुकुम अजरा, कितनी शानदार बात की, ऐसों की मानो जो तुमसे कोई चीज मांगते नहीं है, दुनिया में कोई लालच नबी का हमसे नहीं है। इसलिए बार बार नबियों को कहा गया वमा सरुकुम अलैहिम अजर इन अजरी इल्ला अला रब्बिल आलमीन, हर नबी कहता है मेरी कौम हम तुमसे दुनिया कोई नहीं मांग रहे, कोई दुनिया की चीज हम इनसे नहीं मांग रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ हमारा अजर तो अल्लाह ही देने वाला है। ये दाई की सिफत होती है, इन्होंने भी यही कहा वहुम मुहतदून, ये तुम्हें रास्ता बतलाते हैं, कुछ मांग नहीं रहे और खुद सही रास्ते पर भी है। एक तो ये हो कि एक आदमी गलत रास्ते पर है, पैसे नहीं लेते हैं, ईसाई मिशनरी है बल्कि देती है, लेकिन गलत राह के ऊपर है, लोगों को बुला रहे हैं और गलत राह पर, अल्लाह के साथ गैरों को शरीक करना, अल्लाह के दीन में का तीसरा ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा मानना, ये इस तरह की चीजों के लिए, इसके लिए पैसे दे रहे, इसके लिए चीज तो वो मुहतदून वो नहीं है, हिदायत पर नहीं है। अंबिया इकराम अलैहिम सलाम को हिदायत पर भी है और कुछ मांगते नहीं है। आगे हबीब साहब ने कहा वमा लिया ला अबुदुल लजी फतरनी वैरही, मुझे क्या हो गया, ये दाई की सिफत होनी चाहिए कि वो अपने आप को सबसे पहले निकाब करे कि मैं अल्लाह की दावत दूसरों को दे रहा हूं तो मैं खुद इस पर अमल करूं, मैं अपनी जात को खिताब करूं। और एक दावत का तरीका भी है, आप सामने वालों को कहो कि आप ऐसा मत करो, फना मत करो, तो
तो ये सामने वाले उसको अच्छा नहीं समझते। और आप ये कहो कि मुझे क्या हो गया कि मैं अल्लाह के अलावा बहनों की इबादत करूं, वह इधर ही तुर जाऊं, उसी की तरफ जाना है, उसी ने मुझे पैदा किया, और फिर मैं दूसरों की इबादत क्यों करूं? और तब मिंदून ही आलिया, मैं अल्लाह के अलावा किसी और को माबूद बनाऊं? रहमान बिदुल्लाह शफा, अगर अल्लाह पाक मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो ये जितने भी है कोई मुझे फायदा नहीं पहुंचा सकते, फिर मैं किस तरीके से इनकी मान लफी, तब तो मैं बड़ा बेवकूफ हुआ, बड़ा गुमराह हुआ। ये इस तरह की चीजें अल्लाह पाक ने जिक्र फरमाई। आगे इसी सूरह यासीन अल्लाह पाक ने फरमाया, या हसरतन अला अलइबाद, बंदों के लिए हसरत है, ऐसा करीब रब मिला, या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। अल्लाह पाक यहाँ इंसानों को कहते हैं, नऊज बिल्ला, ये मतलब नहीं है कि लोग अल्लाह पाक की नहीं सुन रहे थे तो अल्लाह पाक अफसोस कर रहे हैं। ये बुराते में मुफस्सिरीन फरमाते हैं, या हसरतन अला अलइबाद, कयामत के दिन ये हसरत में होंगे कि इतनी शानदार दावत मिली थी, इतने अच्छे अंदाज में समझाया गया था, फिर भी हम नहीं समझे। मा यातीहिम मिन रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़ऊन, हर जमाने में हर नबी तशरीफ लाए, उनका मजाक किया गया। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली है कि आपका भी मजाक होगा जैसे पिछले अंबिया किराम का हुआ। आगे अल्लाह पाक ने बहुत सारी मिसालें देकर समझाया, वो आयनुल लहुल अर्दुल मैता, ए इंसान तू गौर कर, जमीन गर्मी के दिनों के अंदर जमीन बिल्कुल खुश्क हो जाती है, खेती बाड़ी सब कुछ ले ली जाती है, खुश्क हो जाती है, और जमीन बिल्कुल खुली बंजर हो जाती है, और दराने जमीन में गर्मी की वजह से दराने पड़ जाती है, बिल्कुल बंजर जमीन। अल्लाह पाक की तरफ से एक बारिश होती है और सब्जा उसकी चादर छा जाती है, सब सब्जी और शादा भी थी बारिश के दिनों में आती है। अल्लाह पाक फरमाते हैं, हमारे कुलूब और हमारे दिल ये भी गुंडा है, ये भी कुफर की वजह से, गुनाहों की वजह से, ये अल्लाह पाक की कुरान करीम की आयतों की बारिश होती है अल्लाह पाक की तरफ से, और सहाबाए किराम की ईमान में ताजगी पैदा होती है। अल्लाह पाक ने हमारे लिए भी फरमाया, वइदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमान, ईमान वालों की शान ये होती है, तब शईदु मिनहु जुलूदुल लदीन यखशौन रब्बहुम, कि जब कुरान पढ़ा जाता है तो इनकी चमड़ियां इनकी खाने कांप उठती है, तब शईदु मिनहु जुलूदुल लदीन यखशौन रब्बहुम, ये तो जाहिरी कैफियत होती है, तुम तलीन जुलूदुहुम व कुलूबुहुम इला ज़िक्रिल्लाह, और इनके दिल अल्लाह तबारक तआला की तरफ माइल होते हैं, नरम हो जाते हैं, और फिर अल्लाह तबारक तआला की तरफ माइल होते हैं। अल्लाह पाक ने जमीन की मिसालें देकर फरमाया, वजअलना फीहा जन्नातिन मिन नखील, कैसी सब्जी और शाजा भी आती है, लियकुलू मिन समरिही, इन फलों को खाते हो, देखो कहाँ से किस तरीके से आया, तीन चार महीने में ये खुश्की के बाद अल्लाह पाक ने सब्जी और शाजा भी कई सी। आगे अल्लाह पाक ने फरमाया, سبحان الذي خلق الازواج كلها مما تنبت الارض ومن انفسهم ومما لا يعلمون, अल्लाह पाक की जात बे नियाज है, पाक है, जिसने जोड़े पैदा किए, इंसानों में भी जोड़े, जानवरों में भी जोड़े, और ऐसी मखलूकात में भी जोड़े जिनका तसव्वुर हम नहीं कर सकते। आज की साइंस ने सब में नेगेटिव और पॉजिटिव निकाला, अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं, कायनात के जर्रे जर्रे में अल्लाह तबारक तआला ने फनों में भी इस तरीके से रखा है। हमारे यहाँ नारियल के दरख्त है दारू में, और सामने भी एक साहब का बाग है, वहां भी है, लेकिन वहां इतनी ज्यादा होती नहीं है, तो ये परेशान थे। इन्होंने पूछा कि भाई यहाँ क्यों इतने नहीं आते हैं और यहाँ फल ज्यादा आते हैं सामने। उसका एक माही बना आया, उसने देखा, उसने कहा कि तुम्हारे यहाँ मुजक्कर और मुअन्नस के दरमियान फासला ज्यादा है, दरख्तों में भी अल्लाह पाक किसी को नर और किसी को मादा बनाता है, इन दोनों के दरमियान तुमने जो उगाया तो उसका फासला ज्यादा हो गया, ये अल्लाह पाक की तरफ से। उसने ये कहा, इसीलिए मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ये जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं, शहद की मक्खी भी है, और इस तरह हमारे यहाँ भवड़ी और इस तरह के जो छोटी छोटी कीड़ियां और जो मक्खियां होती है, ये सब क्या काम करती है, एक दरख्त पर से फूल लेती है, दूसरी जगह जाकर रेजा उसका डालती है, ये इनका जो नर और मादा का मामला है, अल्लाह तबारक तआला इन छोटी मखलूकात से लेते हैं, और ये फल और फूल इस तरीके से आपस में बढ़ते हैं। आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं, इंसानों के अंदर भी ये रखा, जानवरों में भी रखा, हत्ता के छोटी बड़ी तमाम चीजों में। साइंस ने और तरक्की की, पहले तो ये कहा था दूसरे लाए दबे, साइंस 1890 तक साइंसदानों का ये दावा था कि परमाणु और एटम
ये वो आखिरी जुज है कि उसका टुकड़ा नहीं हो सकता। कोई भी चीज आप लेंगे तो उसके टुकड़े होते हैं बारीक से बारीक। तो साइंस विद्वानों ने और भी बारीक से बारीक चीजों के टुकड़े किए, लेकिन अब इनका ये कहना है कि एक परमाणु के 16 टुकड़े होते हैं। अब तक इनकी तरक्की है, पहले एक भी नहीं था और अब कह रहे हैं कि 16 हिस्से उसके टूट सकते हैं। और मजीद तरक्की होगी और छोटी मशीनरियां आएगी तो इसके जरिए और भी तालीम इनको मिलेगी। तो अब तक सोच ये कह रहे थे कि बिल्कुल टुकड़े नहीं होते हैं, अब परमाणु की भी है तब भी इसको कहा ही जाता है कि जिसका कोई टुकड़ा, यानी वो बिल्कुल आखिरी टुकड़ा जिसका कोई रेजा नहीं। अल्लाह पाक ने कल आप तफसील सुन चुके हैं, वो मैं सवाल को अल्लाह पाक ने फरमाया वो बस जबना रेजा रेजा कर दिया जाएगा तुम्हारा। ये अल्लाह पाक ने बतलाया कि तजस्सी होती है, टुकड़े होते हैं। ये समझ रहे हैं कि टुकड़े नहीं तो 1890 तक साइंस यही कहते रहे, पुराने फलसफी भी ये कहते रहे। अल्लाह पाक ने मिनरल पानी हम पीते हैं क्या होता है, पानी के बैक्टीरिया को वो तोड़ता है, मीठा और खारा पानी कोई अल्लाह पाक ने कोई चीज थोड़ी रखी है अंदर की खारी ऐसी हो, वो पानी के अज्जा में बारीक से बारीक लगी हुई है, लेकिन मिनरल्स में वो जाती है, मिनरल्स में जाती है और किस तरीके से उसको तोड़कर मीठा अलग होता है खारा अलग। अल्लाह पाक ने इस दुनिया में बता दिया खलकत अजवाज कुल्लहा मिम्मा तुंबितुल्अर्ध, कैसी कैसी लतीफ चीजें अल्लाह पाक ने जोड़े पैदा किए और कैसी अजीब गरीब शक्लें बनाए। वह आयतुल लहुमुल लैल, रात दिन हम देखते हैं रात। अल्लाह पाक फरमाते हैं नस्तबु मिनहुन नहार, सलक यस्लुकु, अरबी में कहा जाता है बकरी को जबह करते हैं और फिर ऊपर लटकाते हैं और फिर उसकी खाल खींचते हैं, इसको कहा जाता है सलक अरबी में। इधन सलक शाबान फला सौम इल्ला अन रमजान, हदीस शरीफ में फरमाया जब शाबान की चमड़ी उतर जाती है और रमजान खाल उसकी उतर जाती है। ये ताबीर है कुरान करीम की और हदीस शरीफ की। यहाँ फरमाया कि जब रात का ऊपर का चमड़ा निकल जाता है तो दिन आता है, दिन का चमड़ा उतर जाता है अंदर से रात निकलती है। रात दिन देखते हैं सूरज गुरूब हो रहा है, हालांकि वो गुरूब नहीं हो तो 24 घंटे चलता रहता है, लेकिन हमारी नजरों से गुजर हो जाता है, हम समझते हैं गुरूब। और इसलिए गुजराती हिंदू अरबी तमाम जबानों में अल्फाज भी उसके गुरूब के सूर्योदय सूर्यास्त बोले ही जाते हैं। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि रात में जरा गौर करो, फैदा हूँ मुस्लिम हूँ, ये अभी बिल्कुल गर्मी है और किस तरीके से दिन की रोशनी नजर आ रही है, शाम का वक्त होता है कैसे अंधेरा चला, कौन इसको करता है, किस तरीके से हो रहा है, कैसा मुनज्जम निजाम कि हमारी तकवीन तो अब ये तो पुरानी हो गई, अब तो मून वगैरह की जो नई नई ऐप निकली है एक एक सेकंड और एक एक मिनट के कितने हिस्से और किस किस तरीके से होगा, कितने घंटे कितने मिनट और इतने सेकंड पर ये प्रूफ होगा, ये प्रूफ होगा, ये इस तरीके से मुनज्जम निजाम, ये साइंस का और कंप्यूटर का कमाल नहीं है, इनका कमाल इतना है कि अल्लाह पाक ने उस निजाम को जो मुनज्जम किया इन्होंने इसको कैच किया और इसको समझने की कोशिश और नजर आया, लेकिन है अल्लाह पाक की तरफ से तो इतना मुनज्जम निजाम है कि इसको तरतीब दे सके। आगे अल्लाह पाक ने फरमाया वशम्सु तजरी लिमुस्तक़रिल्लह, सूरज भी अपने महवर के ऊपर घूमता है अपनी जगह पर भी और पूरी दुनिया में भी अल्लाह पाक उसको घुमाते हैं। आगे फरमाया गाड़ी का तकदीर अजीज गाड़ी, ये अलग तक नहीं है, मैं और आप तो जानते नहीं, हम तो इफ्तारी के लिए बैठे हुए होते हैं, सूरज भाई कब जा रहे हैं, कब सूरज निकल रहा है, कब रात आ रही है, अल्लाह पाक ने एक मुनज्जम निजाम बनाया है। फरमाते हैं तकदीर अजीज गाड़ी, उस जात का ये अंदाजा है जिसको सूरज पर कुदरत है, जिसको चांद पर कुदरत है। आगे आयत में फरमाया लक्ष्म स्वयं बगी रहा खुद निकल पाऊ, कभी सूरत ये चाहे कि मैं जल्दी निकल जाऊं या ये चाहे कि मैं देर से जाऊं, उसका जो वक्त अल्लाह पाक ने मुकर्रर किया है सूरत एक दो घंटे और पीछे चला जाएगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता। हाँ, गर्मी और सर्दी के दिनों में अल्लाह पाक ने जो निजाम बनाया है कि कभी दिन छोटा तो कभी रात छोटी, ये एक अलग निजाम है, लेकिन सूरज अपनी तरफ से ये चाहे कि मुझे आज दो घंटे देर से गुरूब होना है या एक घंटा जल्दी गुरूब होना है, अल्लाह पाक फरमाते हैं लशम स्वयं बगीरा, न सूरज की ये ताकत और कुदरत है कि वो इस तरह करे, वलल लैल अनुद्रिकल कमर के वो चांद को पाले, वलल लैल साबिकुन नहार, और न रात दिन से बैठे, चांद ये चाहे कि नहीं गुरूब होना है, सूरज आना हुआ है, हम गुरूब नहीं होंगे, ऐसा नहीं होगा। अल्लाह पाक ने उसका भी जो वक्त मुकर्रर किया है, महीने के कुछ दिनों इधर नजर आए, कुछ दिनों उधर नजर आए, फिर कभी रात को नजर आए, कभी सुबह को चांद नजर आए, ये सारे अंदाजे किसने किए, जितना भी साइंस जान रहा है और खगोल शास्त्र वाले और ये ऑब्जर्वेटरी वाले जितना भी जान रहे हैं, ये जो हो रहा है उसको बतला रहे, क्यों हो रहा है वो नहीं जान, क्यों घट रहा है, क्यों बढ़ रहा है, आज तक इंसान उसको नहीं जान सका। हाँ, बढ़ रहा है घट रहा है उसका उन्होंने अंदाजा रखा है,
اللہ پاک فرماتے ہیں وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ ہم نے ان کو کشتیوں میں, اس لیے سورہ یاسین کی زیادہ تفسیر کر رہا ہوں کہ چونکہ بہت سارے بھائی وہ ہیں جن کو سورہ یاسین زبانی یاد ہے اور پڑھتے رہتے ہیں روزانہ, تو غور کرے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ قرآن کا دل ہے, اس کو پڑھتے رہیں گے تو آپ کا دل اللہ پاک کی محبت میں سرشار ہوگا, اللہ پاک سے تعلق میں بڑھوتری ہوگی کہ جس خدا اندر قدوس کی یہ طاقت اور قدرت ہے اگر میں نے اس کو ناراض کیا تو کون مجھے بچا سکتا ہے, اور اس کو راضی کر لیا تو کون طاقت ہے جو مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے. یہ سورہ یاسین جو قرآن کا دل ہے اللہ پاک ان آیات میں کثرت سے ہمیں فرما دے. بڑی ہوئی کشتی استیم پر جا رہی ہے, بھرے ہوئے ہیں, کون ان کو بچا رہا ہے, کون حفاظت تک کنارے تک پہنچا رہا ہے؟ اللہ پاک کی ذات عالی ذرا ادھر ہوا دور جائے, کس نے بچایا؟ اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نہ حملنا ذریتهم في الفلك المشحون, اور بھی دوسری آیتوں میں فرمایا کہ یہ کشتی سفن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نشان ہے. ایک تو طوفان نوح میں جو کشتی تھی وہ بھی نشانی آیت میں وہاں آیا ہے کہ ہم نے ان کو لوگوں کے لیے عبرت اور نشانی بنایا. مفسرین فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کی کشتی بھی اس کے کچھ پائے اور کچھ تختے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ اس امت کے لوگوں نے بھی دیکھے, اور ابھی ان لوگوں نے سیٹلائٹ کے ذریعے اور دوسری بہت ساری معلومات کے ذریعے یہ فوٹو بھی لے رہے ہیں. ترکی کا ایک کوئی پہاڑ ہے اور اس کے اوپر بہت بڑا وسیع اور لمبی چوڑی پہاڑی لائن ہے اور آکار, یہ کہتے ہیں کہ وہیں کے اوپر کچھ نشانات ہیں کشتی کے. اللہ پاک نے جودی وہاں پر اس کو ٹھہرائی, اس کے بعد اس کے تختے اور یہ چیزیں بڑی لمبی چوڑی بنائی تھی وہ علیہ السلام نے. وَاسْتَعِينُ پُل کا بِعَيُّنِ اللہ پاک نے فرمایا ہماری نظروں میں اس کو بنائی, ہماری نگرانی میں بن رہی, براہ راست اللہ پاک کی نگرانی, ورنہ مشرکین آ کر توڑ جاتے کاٹ جاتے. اللہ پاک کی جب نگرانی ہوتی ہے تو کوئی کسی طرح کی رکاوٹ ساری رکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں, کوئی کام نہیں کرتی. اللہ پاک نے فرمایا یہ کشتیوں کا سفر انسان کا پانی کے اوپر چل رہا ہے, ہوائی جہازوں کا سفر مشینری کے تابع ہو کر اڑ رہے ہیں, کس وقت مشینری فیل ہو جائے کیا ہو جائے کوئی ٹھکانا نہیں. اللہ پاک فرماتی ہے ہماری قدرت کی نشانی. اللہ پاک نے سورہ تبارک کے اندر فرمایا ہے وہ طیب صافات, پرندے اڑ رہے ہیں ہوا کے اندر کبھی ٹھہر جاتے ہیں, کون ان کو ٹھہرا رہا ہے؟ ما یوسفون نہ الا رحمان, شان رحمانیت ہے جس کی وجہ سے یہ پرندے ٹھہرے ہوئے ہیں. ہوائی جہاز بھی جب اس کو پیچھے رنوے کی عمر جگہ نہیں ملتی ہے تو پھر اس موقع پر وہ فضا میں کبھی چکر لگا کبھی ٹھہرے ہوئے ہو رہے ہیں, یہ بھی کون کر رہا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ ہی چلاتے ہیں ان مشینریوں کو. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سب ہماری کار گزار. آگے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں وما تأتیہم من آیت من آیات ربہم الا قاموا عنہا معرضین, جو اللہ کے نافرمان ہیں کتنی ہی نشانیاں بتلائی جائے کوئی اثر نہیں ہوتا ہے. وہی ختم اللہ علی قلوبہم, رات دن دیکھ رہے ہیں, بڑی سمجھداری. کچھ لوگ ہمارے دوست ہیں, یہ ہمارے جو سڑک بنانے والے مزدور لوگ ہوتے ہیں جو صبح سے لے کر شام تک محنت کرتے ہیں, روٹی بھی وہیں پکاتے ہیں, بچے بھی وہیں, سب کچھ ہو. تو ایک مرتبہ ایک صاحب نے مجھے کہا کہ مولانا یہ کتنی محنت کر رہا ہے, کاش کے ایمان لاتے, بےچارے ایمان نہیں لائے, اللہ پاک ان کو تو معاف کر. میں نے کہا یہ بات تو اللہ پاک کی طرف سے اس کی شانے رہی بھی ہے, لیکن توحید کے بغیر اللہ پاک معاف نہ ہو. توحید تو کم سے کم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ کوئی رسول نہ بھیجے تب بھی انسانوں کے لیے اللہ پاک کی معرفت, اللہ پاک کی پہچان اور اللہ پاک کی وحدانیت ماننا ضروری ہوگا. کیوں؟ نبی تو آئے نہیں, ہماری اپنی عقل کہہ رہی ہے. تو میں نے ان کو یہی اشارہ سمجھایا, میں نے کہا کہ وہاں گوجرا سے لے کر یا ایم پی سے یہاں تک روز کا روزی روزگار کمانے کے لیے یہاں تک آئے, تو یہ دل میں کبھی نہیں آیا کہ میرا پیدا کرنے والا تھا, مجھے روزی دینے والا تھا, یہ بچے پیدا ہو رہے ہیں ان کو کون پیدا کر رہا ہے, مجھے تندرستی اور یہ عافیت کون دے رہا ہے؟ ایک انسان ساری چیزیں سوچے اور اللہ ہی کو نہ سوچے تو اس سے زیادہ بدبختی اور کیا ہوگی. اللہ پاک نے اسی لیے فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ, جنہوں نے اللہ کو بالکل بھلا دیا, فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, اس کی سزا ملتی ہے اپنی ذات سے ہی بھول جاتے ہیں, اپنی بھی فکر اپنا بھی خبر اپنی بھی خبر نہیں ہوتی, کتنے مشغول کر دیتے ہیں, ایک کام پورا نہیں ہوا کہ دوسرا آیا, دوسرا نہیں کہ تیسرا, اور اتنے مشغول ہو گئے کہ زندگی میں کبھی اللہ پاک کی ذات عالی کے لیے سوچنے کا موقع نہیں ملا. ایک صاحب ہے 80 سال کی بڑی عمر کے, پترکار ہیں, ہر عید کے موقع پر مجھے سلام کرتے ہیں, غیر مسلم ہیں. تو ایک مرتبہ میں نے ان کو کہا
फोन पर ही बातचीत करते हुए कि आप सलाम भेजते रहते हैं, कभी आपने गौर भी किया पुराने करीब, कभी आपको हदीये में आपको हमने भेजा है, कभी खोलकर देखा उसको, काफी फुर्सत नहीं मिली। और दूसरी बुक पढ़ते हैं इस तरह, इसको सिर्फ बुक के एतबार से पढ़ लीजिए, इसको ऊपर वाले का कलाम न समझकर, कम से कम बुक समझकर जो रात दिन आप करते हैं, लेकिन तौफीक अल्लाह पाक की होती है तो ही मैसर होता है। अल्लाह पाक की तौफीक नहीं होती है तो चाहे सारी नेमतें और सारी चीजें सामने हो, इंसान मखलूकुल किस्मत होता है। अल्लाह पाक यही फरमाते हैं, वयकुलून मता हाज़ा वादु इन कुंतुम सादिकीन, ये पूछते हैं बस इतना ही कि कयामत कब आएगा। ये इसलिए नहीं पूछ रहे हैं कि कयामत का इनको इंतजार है या कयामत की तैयारी, बल्कि अंबियाए किराम अलैहिम सलाम को झुठलाने के लिए कि कयामत कयामत कोई आने वाली नहीं है, ये सब तुम्हारी तरफ से पहुंचने हैं। नऊज़ बिल्लाह, अल्लाह पाक फरमाते हैं मायदुरुन इल्ला सैहतन वाहिदा, आएगी अचानक एक चीख होगी, और किस तरीके से आएगी, आप सुबह हज की शुरू की आयतें सुन चुके हैं, यौम तज़हलु कुल्लु मुर्दियातिन अम्मा अर्ज़अत व तज़ुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्ला, अल्लाह पाक फरमाते हैं ऐसे आएगी कि सब अपनी अपनी जगह पर पड़ा धरा रह जाएगा और एक चीख से सब बुझ जाएंगे। अल्लाह पाक फरमाते हैं वनफिख फी सूर, कयामत के दिन सूर फूंका जाएगा, अपनी अपनी कब्रों से इरारत नहीं भी सिलो निकलेंगे, लेकिन निकल कर अब कहां जाना है तो समझ में ही नहीं आएगा कि इधर जाना है। उसको फरमाया दौड़ने लगेंगे, लेकिन सिंह को तो पता होगी किस तरफ जाना है, हिसाब किताब कहाँ होगा, अल्लाह पाक फरमाते हैं। और दूसरी जगह फरमाया आज की तरावी में आ रहा है कि अन्नहुम डमूरुन मुस्तनफिरा फर्रन मिन कसवा, जैसे शेर से गदा भागता है, अंबिया जब दावत देते हैं तो उस दावत को नहीं सुनना है तो न सुनने के लिए इस तरफ आ गए। अल्लाह तबारक तआला ने उनका हाल भी इसी तरीके से किया, अपनी कब्रों से निकल कर भागने, लेकिन कहाँ जाना है यही मालूम। आगे अल्लाह पाक ने फरमाया फैदा हम जमीउल लदैना मुहदरून, सब के सब हमारे सामने हाजिर हो जाएंगे। इसके बाद अल्लाह पाक ने जन्नतियों का तज़किरा फरमाया, मोमिनीन का इन अस्हाबुल जन्नति यौम फी शुगुलिन फाकिहून, जन्नत वाले जन्नती नेमतों के अंदर मशगूल होंगे, हुम व अज़वाजुहुम फी ज़िलालिन अला अराइकि मुत्तकिऊन, वो और उनकी औरतें उनकी बीवियां सायों में होंगे, अला अराइकि मसनियों पर जन्नत में, मुत्तकिऊन टेक लगाए हुए होंगे। जन्नत की नेमतें अल्लाह तबारक तआला ने ऐसी रखी है, हदीस शरीफ आप सुन चुके, माल आईन रात आज तक किसी आंख ने वो नेमतें देखी है, वला उजुनुन समिया हमारे कानों ने कुरान ने तो सुना है वो सुना, लेकिन कोई इंसान वहां गया नहीं सिवाय जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जिनको जन्नत और जहन्नम की सैर करवाई गई। ऐसे नबी जिनको अल्लाह ने मुशाहदा आंखों से दिखलाया, जन्नत भी दिखलाई जहन्नम भी दिखलाई, जन्नत की नेमतें भी दिखलाई। कभी तो नमाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, हाथ बढ़ा रहे थे, साहब आलम का अल्लाह की नबी क्या है, फरमाया कि जन्नत की नेमतें अल्लाह पाक की तरफ से आ रही थी, अगर वो एक आ जाती तो कयामत तक वो बाकी रहती। जन्नत की नेमतों में कभी फना नहीं है, आप सुन चुके हैं खुदू फुहा जा रहा फल आप तोड़ेंगे उस जगह पर दूसरा फल आ जाए, सेकंडों में लिया फौरन आ गया, वहां कमी ही नहीं हुई। बड़ी बड़ी पसहरियां होगी, जो दुनिया के अंदर अच्छे आमाल करते होंगे, दुनिया की जो उनकी बीवियां होगी वो दीन में भी इनके साथ थी, तो वहां पर अल्लाह तबारक तआला इन दोनों को साथ रखेंगे मुस्तकिल। जब ये जन्नत की नूरों का और जन्नत की नेमतों का जिक्र आता है तो हमारे यहाँ औरतें पूछती हैं कि हमें जन्नत में क्या इनाम मिले, तो बुजुर्गों ने उसको भी जिक्र किया कि उनको उनकी ख्वाहिश के मुताबिक शोहर तक पहुंचाया जाएगा। एक औरत की अगर एक से ज्यादा शोहर है, दिफाक नहीं हुआ, शोहर का इंतकाल हुआ भी दूसरी शादी की, तो वो अपनी मनपसंद के जो शोहर होंगे उनके साथ रहेगी, और जो दुनिया में अपने शोहरों के साथ रहेगी इसके साथ असल जो बतलाना है। अभी चंद दिनों पहले एक साहब का इंतकाल हो गया इंग्लैंड में, उनके अहलिया यहाँ आई बड़ी उम्र की, उनको किसी ने कहा कि वो तो जन्नत में उन लोगों के साथ हैं, ये बेचारी घबरा गई, मैंने छोड़ी दी थी, तो उनको समझाया गया, फोन पर उन्होंने पूछा कि वो ये, मैंने कहा नहीं आप उनकी सरदार होंगी, वो सब आपके इंतजार में बैठी है, जैसे यहाँ घर में आपके यहाँ खादिमाएं हैं काम करने वाली, ये आपके लिए जन्नत की उन्हें तो काम करने वाली होगी, और असल सरदार तो आप ही उनकी होगी। तो हमारी औरतें जन्नत की हूरों का बयान सुनकर थोड़ी परेशान हो जाती है कि ये तो जन्नत में हमको नहीं पूछने वाले, तो अल्लाह पाक ने यहाँ पर इन आयतों में उनकी औरतों का तज़किरा फरमाया, हूँ अज़वाज हूँ वो और उनकी बीवियां जन्नत के अंदर रहेगी, लहुम यहाँ फाकी है तुम मेवे मिलेंगे, वलहुम मा यदऊन जो चाहेंगे, मा तश्तहीहिल अनफुस
इंसान की जी में जो आएगा, दुनिया की जन्नत ऐसी नहीं है कि यहाँ जी में आए वो मिले, बहुत कोशिशों के बाद भी नहीं मिलता है। रात दिन लोग परेशान रहते हैं, मुझे ये मकान मेरा इस तरह हो जाए, मेरा बैलेंस इतना हो जाए, मेरी गाड़ी इस तरह हो जाए, फुलानी गाड़ी जैसी मेरे पास गाड़ी आ जाए, कभी अल्लाह का तमन्ना पूरी करते हैं कभी नहीं भी। लेकिन जन्नत ऐसी जगह होगी वो भी हाँ मात्र जो नफ्स चाहेगा अल्लाह की तरफ से मिलेगा। वह तजुल आयुन आंखों की जो लज्जत, दुनिया में आंख की लज्जत बाग बगीचे देखे ना महरम को देखे जो ना जाइज, लेकिन वहां अल्लाह पाक फरमाते हैं वहां वतलज्जुल आयुन तुम्हारी निगाह जिन चीजों से लज्जत हासिल करना चाहेगी वो सारी लज्जतें जन्नत के अंदर मैसर होगी अल्लाह पाक फरमाते। इसलिए जन्नत की नेमतों के मुताल्लिक बार बार कुरान करीम ने जिक्र फरमाया, जैसे अल्लाह की ताकत और कुदरत का तसव्वुर नहीं हो सकता, उसकी जहन्नम और उसके अजाब का तसव्वुर नहीं हो सकता, इस तरह उसकी नेमतों का भी आप इतना तसव्वुर करते करते करो इंसान तसव्वुर क्या करे। कुछ चीजें तो वो होगी जो आंखों ने देखी है, कहीं कुछ चीजें दुनिया भर की दूसरी जगह की कंप्यूटर पे देखी हो, मोबाइल पे देखी हो कि फुलानी जगह इतना शानदार महल है, इतने शानदार बाग बगीचे हैं फुलानी जगह, ये सब इंसानी है, ये तसव्वुरात में आ सकते हैं। अल्लाह पाक की जन्नत के जो फल होंगे और जन्नत के जो दरख्त और वहां के जो महल होंगे उसका तसव्वुर ही नहीं कर सकते, इसलिए वो चीज किसी ने देखी है, अल्लाह पाक ने बनाई, वो खुद फरमा रहे हैं कि कोई आंख ने देखी नहीं, किसी दिल में उसका वसवसा नहीं हुई। अल्लाह तबारक तआला ने ऐसी जन्नत बनाई है, सलामुल कौन मिन रब्बिर रहीम, हर तरफ जन्नतियों को सलाम ही सलाम हो, ये अल्लाह पाक की तरफ से। आप किसी जगह जाएं और घर वाला आपका इस्तकबाल न करे, खिलाए खिलाए सब, लेकिन आओ भगत और वेलकम आपकी अच्छी न हो तो चाहे वो कितना ही खिलाएगा आपकी तबीयत में इंतबाज होगा कि उसका मेरे साथ सुलूक अच्छा नहीं है, खाने पर बिठा दिया लेकिन वो अच्छी तरह बोलता नहीं। जन्नत में अल्लाह पाक फरमाएंगे जन्नतियों को जब जन्नत मिल जाएगी अल्लाह पाक फरमाएंगे कि जन्नतियों को खुश हो कहा कि क्या और किसी चीज की जरूरत है तो तबारी ताला आपने सब कुछ दिया। अल्लाह पाक फरमाएंगे सुनो अब मैं अपनी एक और नेमत दे रहा हूँ, आज के बाद मैं तुमसे कभी नाराज नहीं हूंगा, मैं तुमसे राजी हूँ, मैं तुमसे कभी नाराज नहीं हूंगा। ये सबसे बड़ी अल्लाह तबारक ताला की नेमत होगी रजामंदी वाले, और अल्लाह पाक अपना दीदार फरमाए للذين احسنوا الحسنى وزياده, जिन लोगों ने अच्छे आमाल किए الحسنى उनको अच्छा बदला मिलेगा, وزياده और मजीद और चीज मिलेगी। ये क्या है मुफस्सिरीन फरमाते हैं दीदार खुदावंदी किसी को दिन में एक से ज्यादा मर्तबा, किसी को हफ्ते में मिलेगा, अल्लाह तबारक तआला की जायत और रुयत होगी। आदमी काबतुल्लाह को देखते हैं तो ऐसा चाहता है कि उसकी तरफ से नजरें ना रहे, तो अल्लाह पाक ने ये तो अल्लाह पाक ने जाहिरी अपने नाम की निस्बत की उसकी तरफ, दुनिया ही का पत्थर है, सऊदी वालों ने इसको ठीक ठाक किया बनाया, इससे पहले भी अल्लाह पाक ने तामीर करवाया, तो इंसानी चीज है दुनिया की, लेकिन निस्बत हो गई बैतुल्लाह अल्लाह पाक का घर, तो इसकी अजमत के पेश नजर हम उस पत्थर को बल्कि उस पर्दे को देखते हैं, उस बरनाले को देखते हैं, तब भी दिल में अल्लाह पाक की मोहब्बत आती है कि यह मोहब्बत खुदावंदी का मजर है, वहां अल्लाह पाक की तरफ से रहमतों का नुज़ूल होता है। जब ये अल्लाह पाक की दुनिया की निस्बत वाली चीज का यह हाल है तो वहां अल्लाह पाक की हकीकी जो जन्नत होगी और वहां की जो नेमतें होगी जन्नत की उनका क्या हाल होगा। इसलिए अल्लाह पाक ने फरमाया सलामती तुम्हारी तरफ होगी, उसके बाद अल्लाह पाक ने गुनहगारों का भी जिक्र फरमाया, आगे फरमाया ओमन मुआमिलहु नुनक्किसु फिल क़ल्ब अफला याक़िलून, अल्लाह पाक फरमाते हैं एक आदमी को हम उम्र देते हैं, बचपना है जवानी है, फिर इससे आगे बढ़ता है, फिर तनज़्ज़ुल, फिर नीचे आना शुरू होता है, नुनक्किस ऊंधा हो जवान आदमी था कुत्ता पत्थर, अब चलने में भी धीरे धीरे चल बस नहीं चला जा रहा, चलने में आ रहा पैर दर्द कर रहे हैं, ये दर्द कर रहा है वो दर्द कर रहा है, अल्लाह पाक फरमाते हैं इंसान तेरी क्या है, बमन मुअम्मिहु नुनक्किसु फिल क़ल्ब अफला याक़िलून, इंसान इससे समझे कि ये क्या है, जवानी में इतनी ताकत और कुव्वत थी और अब बुढ़ापा आ गया, चलने फिरने में सब चीजों में मोहताज हुआ। आगे अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं फला यहज़ुनका क़ौलुहुम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वालों ने बहुत कुछ कहा, अल्लाह पाक ने फरमाया कि आप इसे कोई गम न कीजिए, हमने इंसान को पैदा किया है जिसमें से और वो हमारे साथ झगड़ा कर अल्लाह के मुकाबले में, पता नहीं है कितना कमजोर इंसान अपनी पैदाइश को गौर करे कि माँ और बाप का उत्फा मिलता है और फिर इंसान अंदर परवरिश पाता है, अंदर कमजोर बाहर निकल कर भी कमजोर हर चीज में मोहताज। आप दूसरे जानवरों को देखते हैं इनके बच्चे पैदा होते हैं दो चार घंटे में चलते हो जाते हैं खाते हो जाते हैं,
इंसान के बच्चे को कितनी उसकी आव भगत करनी पड़ रही है, कितने पापड़ मेलने पड़ रहे हैं तब बच्चे बड़े हो जाए। ये अल्लाह तबारक ताला इतने कमजोर इंसान को कह रहे हैं कि बड़ा होने के बाद तो ये कह रहा है नऊज बिल्ला अल्लाह के साथ शिर्क कर रहा है, गैरों को शरीक कर रहा है, अल्लाह की खुदाइयत के चैलेंज कर रहा है। अल्लाह पाक फरमाते हैं वज़रब लना मसलन फनसी खलक़हु, हम सुन चुके हैं हत्ती ली थी एक काफिर है किसी जानवर की और हाथ से मसल थी बहुत पुरानी थी बुसीरा थी हाथ से मसली और ये कहा कि इसको दोबारा अल्लाह जिंदा करेंगे। उसका जवाब दिया अल्लाह पाक ने قال من يحيي العظام وهي رميم تو مصیدا ہو چکی ہے کون زندہ کرے گا قل یحییھا الذی انشأھا اول کہا گئی تیری عقل اس سے پہلے یہ ہتھی ایک جانور کی تھی وہ جانور کہاں سے آیا وہ بھی تو اللہ نے پیدا کیا تو جس خداوند قدوس نے اس ہتھی کو پیدا کیا اس ہتھی والے جانور کو پیدا کیا وہی خدا پہلی مرتبہ بغیر نمونے کے جب پیدا کر سکتا ہے تو دوسری مرتبہ وہ پیدا کیوں نہیں کر سکتا اللہ پاک نے صاف جواب دیا ہم اس کو پیدا کریں گے وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ ہر چیز کو پیدا کرنے پر اللہ تبارک تعالیٰ جاننے والے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت ہے۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں جنگل سے گزر رہا اور ایک پوسیدہ ہتھی ملی۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کو جہاں دیدہ تھے دنیا کا سفر بہت کیا تھا اور بہت مزاقی بھی تھے اپنی کتاب پہ قصے لکھتے تھے عجیب و غریب کبھی قصہ واقع ہوا بھی نہ ہو لیکن قصے کے انداز میں اس کو ذکر کیا اسی میں ہندوستان کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ میں جا رہا اور راستے کے اندر ایک ہتھی میرے پیر سے ٹکرا گیا یعنی چل رہا تھا پیر سے ٹکرا گیا تو اس نے مجھے کہا منم سریف غرور داستان کہ یہ سادی کسی زمانے میں بھی کوئی ایک بادشاہ تھا بڑا مالدار آدمی تھا اور سریف غرور داستان غرور والا سر میرا مر گیا ہتھی ہو گیا وہ سیدھا قبرستان سے گزر رہے ہوں گے تو کہا کہ اب یہ قبر کی ہتھی مجھے کہہ رہی ہے کہ تو یہ تو تکبر کر رہا ہے اترا رہا ہے ذرا دیکھ میں بھی کسی زمانے میں ایسا ہی تکبر کرتا تھا لیکن آج میرا حال ہے کہ پیروں کے ساتھ میں اترا رہا ہے یہ منم سرے کل غرور داشتا اللہ پاک فرماتے ہیں انسان تیری کیا حیثیت ہے اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہ جو خدا ان کے قدوس اتنے بڑے آسمانوں کو پیدا کر رہا ہے جہاں تک آج تک سائنس گئی ہی نہیں ہے سائنس میں جو کچھ بتلایا وہ نیچے کا بتلا رہی ہے چاند کا سورج کا مریخ کا اور دوسرے جتنے ستارے ہیں سیارے جن کی بھی وہ گفتگو کرتے ہیں آسمان کے نیچے کی سب چیزیں اوپر کا آسمان اور آسمان کے بعد پہلا دوسرا تیسرا یہ آج کی سائنس یہ آسمان جو ہے ان کا انکار کرتی ہے اوپر کچھ نہیں ہے یہ کہہ رہے ہیں اب شاید کوئی مانے تو باقی اب تک یہی سائنسدانوں کا حال ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کلر نظر آ رہا ہے ہمیں یہ تو ہماری نظروں کا دھوکا ہے نیچے سے دیکھ رہے ہیں اور بہت اونچے ہے وہ تو ہماری نظریں دھوکا دے رہے اور یہ کلر نظر کچھ سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کی مختلف گیس ملتی ہے اور یہ گیسیں ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرائی تو اب یہ کلر ہو گئے اللہ پاک فرماتے ہیں یہ نیل کو آسمان یہ ہماری ایک مخلوق ہے اس کے اوپر پورا نظام ہمارا چلا تھا پہلا آسمان دوسرا آسمان اے انسان یہ تمہارے تصور سے باہر ہے تم خود ہی وہاں نہیں پہنچ سکتے اس لیے تم انکار کرتے ہو اوپر کے آسمان ہوگا یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہیں ہے بس یہی ساری چیزیں ہیں سورج چاند لیکن اب ایسے ایسے بڑے ہول ان کو نظر آتے ہیں بلیک ہول جس کو کہا جاتا ہے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ لاکھوں سورج چلے جائیں سورج ہماری زمین سے بہت بڑا ہے اور ہماری زمین ہمارے گھوڑی سے بہت بڑی ہے تو اتنی بڑی زمین اس زمین سے بڑے کتنے گنے ہم لوگ اسکول میں پڑھتے تھے تو ماسٹر صاحب سمجھاتے تھے کہ مٹکا جو ہے اس کے اندر جواری کا دانا رکھا جائے اور ایک مٹکے میں جتنے جواری کے دانے آ سکتے ہیں یہ ایک زمین ہے اتنے اتنی زمینیں بنے گی اتنی ملے گی تو ایک سورج بنتا ہے وہ تو اسکول کا مسئلہ تھا بچوں کا سمجھانے کے لیے اب تو سائنس نے سب کچھ بتلا دیا زمین سے سورج کتنا گنا بڑا ہے اتنے ایک سورج نے اتنے سورج چلے جائیں اللہ باپ نے اوپر ایسے ہول اس کو بلیک ہول ہی سے وہ تعبیر کر دیں ایسے بنائیں کہ سارے چلے جائیں لیکن وہ ختم نہیں ہوتا وہ سوراخ ایسا تو کیا کیا ہوگا وہاں انسان کی عقل وہاں تک نہیں جاتی روزانہ نئی سے نئی معلومات سائنس کی دنیا میں آ رہی ہے اور سائنس کا چکر میں ہے کہ یہ برہمان اور یہ یونیورسل کتنا وسیع اور کتنا پھیل رہا ہے کچھ سمجھ میں نہیں آیا اللہ پاک بتلاتے ہیں کہ جس خدا بندے قدوس نے اتنے بڑے آسمان اور زمین بنائی زمین بھی ہم تو ایک بھی دیکھ رہے ہیں قرآن کریم فرماتا ہے اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن سات زمینیں بنائی سات آسمان جیسے بنائے سات زمین ابھی بنائی اب حضرت انسان ایک زمین ابھی مکمل نہیں دیکھ سکا ہے ایک زمین کی خشکی کا علاقہ رات دن دعوے کرتے ہیں امریکہ اور یہ
इंटरनेशनल जो घूम रहे हैं कहीं तेल के लिए, कहीं कब्जा करने के लिए, कहीं से कुछ मिल जाए, इस किस्म की जो मखलूकात है इंटरनेशनल ताकत इनको कहा जाए, जहाँ भी जाए वहाँ पर कब्जा कर लें। ये घूम रहे फिर रहे हैं सब जगह पर जमीनों में, कहीं उत्तर ध्रुव में जाते हैं, कहीं नीचे कुतुब जुनूबी के अंदर दक्षिण ध्रुव में जाते हैं, कहीं से भी कुछ मिल जाए इनको और नई चीजें आ जाए, इस तलाश के अंदर ये दुनिया भर में रहे। लेकिन रात दिन आता है कि साइंसदानों ने फुलाना जजीरा, अब ये पहली मरतबा नजर आया, फुलानी जमीन अब तक मालूम नहीं थी, अचानक अंदर से दिखी, अमेज़न का जंगल इतना वसी और पहले मालूम नहीं था क्या क्या है उसमें, और अब मालूम है। अल्लाह पाक ने दज्जाल को भी या दूज माजूज को भी इसी जमीन में रखा है, अब तक हमारी मालूमात में नहीं आए, कहीं कहीं अल्लाह तबारक तआला की जमीन पर अभी इंसान मुकम्मल कंट्रोल नहीं कर सका। और जमीन तो जमीन तो 29% है, 71% तो पानी है, उस पानी में क्या क्या होगा अल्लाह पाक ने बनाया और क्या क्या चीजें होगी। अल्लाह पाक फरमाते हैं आसमान और जमीन को पैदा करने वाला वो कादिर अला अन यखलुक मिस्लहु, तुम्हारे जैसों को पैदा करने पर वो कादिर नहीं है, यानी क्यों नहीं है, बला हुवल खल्लाकुल अलीम, सबसे बड़ा पैदा करने वाला, इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैयन, जब वो चाहता है किसी चीज को पैदा करना, अन यकूल लहु कुन फयकून, ये समझाने के लिए है कि अल्लाह पाक कहे कि कुन और वो हो जाए, अल्लाह पाक उसके भी मोहताज है। इरादा हुआ वो चीज, जब जन्नती का इरादा होगा कि मुझे ये ऊपर जो परिंदा उड़ रहा है मुझे उसको खाना है, हदीस शरीफ में फरमाया कि फौरन वो परिंदा नीचे गुना बुनाया तैयार प्लेट में आ जाएगा, और जन्नती परिंदा दुनिया वाले खाने पीने की चीजें नहीं होगी, वहां की लज्जतें भी पानी है, दुनिया पानी दुनिया की लज्जतें पानी। आप पूछ लीजिए बड़े बड़े बंगले बनाने वाले, एक दो साल उनके बंगले में इनको अच्छा लगता है, फिर फीका पड़ता है, फिर लगता है कि और बनाऊ ऐसा करूं ऐसा, ये दुनिया की लज्जतें हमेशा पानी ही रहती है, इसको कभी भी पका नहीं है। अल्लाह पाक ने जन्नत की नेमतों को बाकी रखा है, और सुभान अल्लज़ी बियदिहि मलकूत कुल्लि शय, अल्लाह पाक फरमाते हैं पाक है वो ज़ात जिसके कब्जे में हर चीज का इख्तियार है, सारी मिल्कियत सारी मालिकी, हम दावे करेंगे मकान मेरा, फुलानी गाड़ी मेरी, दुकान मेरी, ये मेरी मेरी करता है, अल्लाह पाक फरमाते हैं मलकूत कुल्लि शय, आंख बंद हो जाएगी एक सेकंड के अंदर फरिश्ते हिसाब किताब लेने के लिए आएंगे, वो ये देखेंगे कि ये क्या अमाल लेकर आ रहा है, और रिश्तेदार जेब तलाश करेंगे कि जेब में क्या छोड़ के गया है, बैंक बैलेंस में क्या है, बैंक की चौकड़ियां फौरन पहले औलाद देखेंगे बाप क्या छोड़ के गया है। हदीस शरीफ में फरमाया कि फरिश्ते ये पूछते हैं माकद्दमा फुलाना, फुलाना क्या अमाल लेकर आया, और रिश्तेदार कहते हैं माअख्खरा फुलाना, फुलाने ने क्या छोड़ा है। बड़ी उम्र के एक साहब थे, बलूची का किस्सा है, उनका लड़का बहुत सताता था उनको, तो बड़े मियां के पास था कुछ नहीं लेकिन चाबी यहाँ रखी थी, इंतकाल हुआ तो सबसे पहले वो दौड़ा कोई चाबी लेने और लेकर तिजोरी में गया, कुछ नहीं निकली तो गालियां देने, हमारे सामने हुआ है गालियां देने लगा कि पूरी जिंदगी में समझ रहा था कि इसने कुछ रखा है, इसलिए इसको छुपा छुपा के चलता था, और जब निकला तो अंदर से कुछ नहीं, ये इंसान दूसरा भी जानता था कहना इस तरह तो ये मेरी हिम्मत नहीं करेगा, तो थोड़ा कुछ इस तरीके से दौड़ करूँ तभी हिम्मत करे, बचाना यह है कि अच्छी चादर भी घर से नहीं निकाली जनाजे के लिए, लोगों ने कहा कि अच्छी चादर निकालो के लिए क्या निकाली, ये मेरी आंखों का आंखों के सामने का इसी बलू शहर का किस्सा है, बड़ी उम्र के बुजुर्ग थे गए, इंसान जाए तो चादर के भी मोहताज के उसको भी वो निकालना, उसकी पैर कमाई हुई लेकिन औलाद उसको भी नहीं चाहती, इसलिए अल्लाह पाक फरमाते हैं मलकूत कुल विषय, ये दावे हैं जमाने के मेरा मेरा कुछ भी नहीं है, आग बंद हो गई अभी यहाँ से हम घर न पहुंचे, आग बंद हो गई तो सारी चीजें तकसीम अपने एतबार से खुद बखुद हो जाएगी, हमारी नहीं रहेगी, वही लही तुरजाऊन, उसी की तरफ उन सबको जाना है, अल्लाह तबारक तआला जाने की हमारी तैयारी करवाए, आमीन वा आमीन।